हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो काफ़ी दिनों के बाद फिर से आ गए ब्लॉग बनाने। तो आज अपने साथ है बेनेलिटी 100 और इसका एग्जॉस्ट देख सकते हैं, काफ़ी लाउड है। और आज मौसम भी मेहरबान है, सुबह से बारिश नहीं हो रही है। तो चलो इसके साथ में रिएक्शन देखते हैं बेनेली का, क्या पब्लिक रिएक्शन होता है। तो चलो देखते, देख सकते हैं बेनेली काफ़ी औसम लुक में। मॉडिफिकेशन भी करेगा अपन आगे
हमारा दोस्त देखो किसके साथ वीडियो बना रहा है। ये भरत है और ये अभिषेक है। देखो हाय करो, हाय जरा हाय कर अभिषेक, तू भी हाय कर। वीडियो बनाओ ना, नहीं बना रहे। अभी बारिश आ रही है। पवाई लोग तो देखो कितनी पब्लिक है, बहुत पब्लिक। आप संडे है ना। थोड़ा राउंड मार रही पब्लिक ही नहीं है तो आज बट हाँ यहाँ पे चलो, यहाँ पे चलो। वो भी वाइब्रेट हो रहा है, तो उसकी वाइब्रेट की आवाज़ फोन में पूरी जा रही है। तो फिलहाल ये तो अभी ट्रेलर का पिक्चर अभी बाकी है। नेक्स्ट वीडियो में अपन अपने अपना एड्रेस लगाएंगे और जहाँ में कुछ अपडेट करेंगे। ट्रेलर का पिक्चर अभी बाकी तो। और हमारी बेनेली का साउंड तो काफ़ी लाउड है। नेक्स्ट वीडियो में अपन बबल वाइजर ठीक कर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।